बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें प्लीज़। अगर आपको शदीद खांसी है तो एक गिलास दूध में एक चाय का चम्मच हल्दी, एक टुकड़ा अदरक, चंद अदद काली मिर्च डालकर इतना पकाएं कि एक कप रह जाए। फिर इसमें शहद डालकर पी लें। 3 दिन में खांसी से आराम आ जाएगा इंशाल्लाह। अगर आपको गले के वर्म का मसला है तो अमलतास की फली पानी में उबालकर सुबह इस पानी से गरारे करें। इंशाल्लाह बहुत जल्द फ़र्क महसूस होगा। अगर किसी को कै आ रही हो तो पुदीना, सौंफ और बड़ी इलायची का कहवा बनाकर दिन में बार बार पीने से कै फ़ौरन ख़त्म हो जाती है। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और हमारे चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़।